आपके पास लावा Z3, Z4, Z6 का कोई सा भी फ़ोन है, तो उसके अंदर जब भी आप कैमरा से कोई भी फ़ोटो लेते हो, ऐसे, तो यहाँ पे आपका बार-बार टाइमर चलने लगता है, कुछ इस तरह से। तब जाके आपकी फ़ोटो क्लिक होती है। तो इसके टाइमर को बंद करने के लिए सिंपली आप यहाँ पे टैप करेंगे, यहाँ पे आपको दिख जाता है ये वाला ऑप्शन, तो इसको आपको ऐसे टैप करके ऑफ पे कर लेना होता है, तो यहाँ से आपका बंद हो जाता है। बाकी एक बार टैप करेंगे तो हो सकता है कि आपका 10 सेकंड पे होगा तो 15 सेकंड पे हो जाएगा, लेकिन आपको करना क्या है, जब तक ये आपका ऑफ का ऑप्शन ना आए तब तक आपको इस पे टैप करते रहना है। जैसे ही ऑफ का ऑप्शन आएगा, यहाँ से आपका हट जाता है। आप कोई भी फ़ोटो लेंगे तो यहाँ पे आपका कोई भी टाइमर नहीं आएगा। बट जब भी आप फ़ोटो ले रहे होंगे तो एक अलग सा साउंड आता है। तो इसके साउंड को बंद करने के लिए सिंपली इस पे जाएँगे, वापस से सेटिंग पे जाना है, यहाँ पे आपको दिख जाता है शटर साउंड, इसको आपको बंद कर देना है। बंद करने के बाद आप कोई भी साउंड लेंगे, साइलेंटली रूप से आप अपने फ़ोन में फ़ोटो या सेल्फी ले सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।